किसन विरो धाण की फसल में आखरी पानी कब देना है पानी बंद कब करना है जिसे बालियों में दाना बड़ी तरीके से भर सके खाली दाने की दिक्कत भी न रहे और हमारी फसल का उत्पादन भी ज़़दा सज़दा हो सके तो सबसे पहले हमें ये दिया लखना है कि धान की फसल में हलका पानी धान की गोब वस्ता से बालिया निकलने तक मतलब जब दानों में दूद भरता है तो इस समय तक खेत में हलका पानी देना बहुत जरूरी होता है क्योंकि यही सबसे बेस्ट टाइम होता है धान की पैदावार बढ़ने का इसके लावा किसन विरो हम अपनी फसलों में पानी तब तक दे सकते हैं जब बालिया नीचे लटक जाएं और दाने 60-70% तक टाइट हो जाएं मतलब दाने पक जाएं तब तक हम अपनी फसलों में पानी दे सकते हैं अगर पानी लगाने में कोई दिक्कत आती है तो भाई खेत में बढ़िया नमी बना कर जिरू रखना है जिससे दाना मोटा और वजंदर बन सके और बात आती है कि हमें पानी लगाना कैसे है तो इसके लिए हमें क्या करना है कि बालिया निकलने के बाद हमेशा हलका पानी लगाना है और नमी तो बना कर ही रखना है और उसके बाद जब हमें दुबारा पानी देना है तो खेत को हवा लगवा के ही दुबारा पानी देना है तो इस तरीके से हमें अपनी फसलों में water को management करना है अगर धान की बालिया निकलने के बाद खेत में एक बड़िया नमी या हलका पानी नहीं होगा तो दाना भरने से पहले ही दाने सूख जाते हैं और दानों का रंग भी काला हो जाता है तो इस बात का हमें बहुत ज़्या नखना है कि बालिया निकलने के बाद खेत में एक बड़िया नमी या फिर हलका पानी लगाते रहना है और बात आती है कि हमें अपने खेत में आखरी पानी बंद काप करना है तो दान की फसल में आखरी पानी तब बंद करना है जब बानियों में दाना बिल्कुल बड़ी तरीके से भर जाएं, बानिय नीचे लटक जाएं और दाने भी 70-80% तक पक जाएं तो फिर हमें अपने खेत में पानी लगाने की इतनी ज़रूत नहीं होती है बाकी हमें अपने खेत के साफ से चेक करना है कि कब और कितना पानी देना है और पानी कब बंद करना है इसके लावा किसान विरो हम क्या करते हैं कि धान की कटाई के 10-12 दिन पहले आखरी पानी लगा के उसके बाद पानी को बंद कर देते हैं इससे क्या होगा कि एक तो अगली फसल की बुवाई के लिए हमें अलग से पानी लगाने की जूरत नहीं होती है और खेत में बड़िया नमी बनी रहती है अगली फसल लेट भी नहीं होती है तो इस तरीके से हम अपनी धान की कटाई के 10 से 12 दिन पहले एक आखरी पानी लगा झाल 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 झाल